तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज हम बात करने वाले हैं व्हील अपग्रेडेशन के ऊपर में। जो आप ये देख रहे हैं वैगनार कार है, और बात करें इसके व्हील स्पेस की। आप सबसे ज़्यादा अगर देखेंगे ना, कोई गाड़ी यदि अगर अपना व्हील आर्च स्पेस यानी व्हील स्पेस सबसे ज़्यादा देती है तो एक मारुति कंपनी, ये एक ऐसी कंपनी है सबसे ज़्यादा व्हील स्पेस देती है। आप देखिएगा स्विफ्ट में लोग बाग 17-18 इंच के अलॉय व्हील आराम से लगवाते हैं, हालांकि लो प्रोफाइल होते हैं पर इजीली चल जाते हैं और बिना कटवाए। एज इट इज़ ये वैगनार है, इसमें आप 15 इंच तक का अलॉय व्हील आराम से लगवा सकते हैं। हालांकि वो आपकी स्टेपनी में फिट नहीं होता है, वो लगता है आपका यहीं पे, नॉर्मल आपको स्टेपनी में ऐसे रखना पड़ता है। तो ये कुछ एक अच्छी चीज़ है जो मारुति देती है। नॉर्मली कार्स में ये जो आपका व्हील स्पेस, जो आपका व्हील ओवर स्पेस है, व्हील आर्च जो है, ये बहुत कम होता है। तो एक चीज़ के लिए इसमें प्लस पॉइंट में मारुति को कि ये चीज़ अच्छा देते हैं कि आप अपना व्हील अच्छे से अपग्रेड कर सकते हैं। सो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये जानकारी? क्या ये जानकारी आपके काम की थी या नहीं? आप अगर कमेंट करके जरूर बताएं। ऐसी अच्छी जानकारी के लिए चैनल के साथ जुड़े रहें, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू दोस्तों।